हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों को मेरे चैनल में टेक्निकल टेक पे। तो गाइस आज हम लोग फिटिंग करने वाला है बेस्टूब को बोलेरो पिकअप में। तो यहाँ पे लगेगा इसका वायरिंग, और ये है इसका वायरिंग सेट, और ये वाला वायरिंग सेट लगेगा ये म्यूज़िक सिस्टम का साथ में। तो अभी हम म्यूज़िक सिस्टम को बाहर निकल के इसके साथ कनेक्ट करेंगे। तो आप लोग बना रहना वीडियो को आप लोग इसको मत करना, एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए हम फटाफट इसको कनेक्ट कर देता है, और उसके बाद आपको हम सुनाता है कैसे है।